बंदर श्रीमती हंजाबाई गौशाला पिंजरापोल केंद्र बेडा के तत्वावधान में विशाल निःशुल्क पशु पक्षी शल्य चिकित्सा शिविर संपन्न हुआ। शिविर के लाभार्थी संघवी श्री मानुमा जी कर्मा जी परिवार भंदर ने आज शिविर संपन्न करवाया। शिविर में 1682 पशुओं की सेवा का अवसर प्राप्त हुआ। 3 बड़े ऑपरेशन, 7 छोटे ऑपरेशन, हान कैंसर, टेल गिगरन, चटकी, हर्निया, कृत्रिम गर्भाधान, वाम छप्पन निवारण के सफल ऑपरेशन किए गए। 832 बड़े पशुओं की सामान्य चिकित्सा की गई। 840 भेड़ बकरियों को कृमिनाशक दवा पिलाई गई। शिविर में प्रवीण कुमार जी, राजू भाई, सभी महिलाएं बड़ी संख्या में आए। श्रीमान राजू भाई में जीवो रक्षा एवं अपने बीते बचपन की बातें लोगों को बताई। अपनी जन्मभूमि का कर्ज सेवा के जरिए सभी का चुकाना चाहिए का निवेदन किया। ग्राम पंचायत भंदर द्वारा सरपंच दिनेश जी, मुकेश जी बोहरा, अमृत बोहरा लाभार्थी परिवार, गौशाला के अध्यक्ष हस्ती मल जैन, ट्रस्टी बाबूलाल साकरिया, इंदर मुटलिया, दिनेश सुल्की एवं पशुपालन विभाग पाली के संयुक्त निर्देशक गौतम एवं चिकित्सा कर्मचारी गणों का सम्मान किया गया। आगामी वर्ष के लिए शिविर की घोषणा भी की गई, जिसके लाभार्थी श्रीमान देवजी रावल होंगे। श्रीमान अमृत जी बोहरा ने गांव में पशु चिकित्सालय भवन निर्माण करवाने का आश्वासन दिया। मेरे परम मित्र मोहन जी धनेरा ने भूमि देने की घोषणा की। ऐसे दानवीरों को मेरा तहे दिल से धन्यवाद।